बम ब्लास्ट हुआ है लाल किले के सामने देखा देखा देखा। अभी एक मिनट पहले एक गाड़ी के अंदर बम था बहुत भयंकर बम ब्लास्ट हुआ है लाल किले के सामने बॉम ब्लास्ट हुआ है भयंकर तरीके से ब्लास्ट हुआ है लाल किले पर बम ब्लास्ट बहुत बड़ा हुआ है इस समय आज आज करीब छह बज के बावन मिनट पे एक यहाँ पे रेड लाइट पे आ, एक स्लो मूविंग व्हीकल जो रेड लाइट की तरफ आके रुका था उसमें एक ये एक एक्सप्लोजन हुआ है उस वक्त गाड़ी के अंदर जो आ, पैसेंजर्स उसके अंदर ही थे और इस एक्सप्लोजन से आ, जो है आसपास की गाड़ियों में भी क्षति हुई जैसे ही इसकी खबर मिली हम सारी एजेंसी जो है दिल्ली पुलिस एफ एस उनकी टीम्स यहाँ पे आ चुकी हैं और हालात का जायजा भी ले रही है हर तरीके से इस जो है एक्सप्लोजन के बारे में जांच की जा रही है और जल्दी ही इसका आंकलन करके इसका जो भी रिजल्ट निकलेगा वो आपको बताया जाएगा इस इंसिडेंट में कुछ लोग आ, आ, को इंजरीज भी आई हैं और कुछ लोगों की डेथ भी हुई है तो वो अभी हालात का जायजा लिया जा रहा है और एग्जैक्ट फिगर्स जो हैं आपको कुछ ही देर में बता दी जाएंगी और सिचुएशन को रेगुलरली मॉनिटर किया जा रहा है और गृह मंत्री जी भी जो है उनसे रेगुलरली उनको इसके उन्होंने फोन भी आया था उनको रेगुलरली ब्रीफ किया जा रहा है और उनको टाइम टू टाइम पूरी सूचना दी जा रही है और आगे जैसे भी हालात होंगे जो भी नतीजा निकलेगा आपको बताया जाएगा अभी अभी इसको आकलन किया जा रहा है जेहदी हमला केपे उठलो दिल्ली गाड़ी बॉलेट छिन्न मिन्न देह आज से एक मृत्यु खबर नाशकता नो कारण তা পুরোদমে তদন্ত শুরু হয়েছে পার্ক করা গাড়িতে কি বোমা রাখা হয়েছিল উৎস প্রশ্ন ধোয়াশায় স্থানীয় বাসিন্দারা ইতিমধ্যেই গোটা রাজধানীতে হাই অ্যালার্ট জারি করে দেওয়া হয়েছে দিল্লির ঘটনার জেরে সতর্ক লালবাজারও তৎপর কলকাতা পুলিশ পেট্রোলিং ও নাকা চেকিং করে নজরদারির নির্দেশ লালবাজারে বন্ধুরা ভিডিওটি ভালো লাগলে দয়া করে লাইক শেয়ার করে দেবেন আমাদের পেজটা ফলো করে দেবেন আর আপনার মতামত কমেন্ট করে অবশ্যই জানান ধন্যবাদ